ਘਰ ਕੇ ਕੱਪੜੇ ਧਵਾਣੇ ਨੇ ਅੱਜ ਸਾਰੇ, ਤੁਸੀਂ ਧੋਣੇ ਸਾਰੇ ਕੱਪੜੇ। ਹਾਂ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਮੈਂ ਘਰ ਹੂੰ ਤੋ ਆਪ ਗਏ ਹਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਧੋ ਦਿੱਤੀ। ਇਹ ਦੇਖੀ ਲਾਡੀਆਂ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਹੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਵਿੱਕੀ ਅੱਛਾ ਜੀ, ਯਹਾਂ ਸੇ ਹਮ ਲੇ ਰਹੇ ਹੈ ਫਰੂਟ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਲੀਏ ਔਰ ਨੌ ਮੁਹਰਮ ਕੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਬਾਹਰ ਹੈ। ਚਲੋ ਜੀ, ਯਹਾਂ ਪੇ ਸਿੰਗਰ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਹਮਨੇ ਤੋ ਆਰਡਰ ਦੀਆ ਥਾ ਦਾਲ ਕਾ, ਤੋ ਪੀਣ ਕੇ ਬਾਅਦ ਤੋ ਚਪਾਤੀ ਥੀ ਨਾ ਵੋ ਜੋ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਥੀ, ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਚਲੇ ਹਮ ਸਿੰਗਰ ਖਾ ਲੇਤੇ ਹੈ। ਵੋ ਕਾਫੀ ਲੇਟ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਥੇ ਨਾ ਅਸੀਂ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਗੱਲ ਹੋ ਨਾ ਪਹਿਲੇ। السلام علیکم ہمارے فرینڈس، کیسے ہیں؟ امید کرتی ہوں سبھی فرینڈس ٹھیک ہوں گے۔ میں بھی ٹھیک ہوں ماشاء اللہ، کامران بھی ٹھیک ہے، بچے بھی ٹھیک ہے۔ اللہ پاک سب کو ٹھیک رکھے، خوش رکھے، آباد رکھے، ہنستا اور مسکراتا رکھے اپنی فیملی کے ساتھ۔ اللہ پاک سب کی نیکی خواہش پوری کرے، آمین۔ جو لوگ پریشان ہیں اللہ پاک ان کی پریشانی دور کرے، جو لوگ بیمار ہیں اللہ پاک ان کو صحت تندرستی اور شفا دے، جو لوگ بے اولاد اللہ پاک ان کو پیاری سی اولاد سے نوازے، جو بیٹی کی خواہش رکھتے ہیں اللہ پاک ان کو بیٹی دے، جو بیٹے کی خواہش رکھتے ہیں اللہ پاک ان کو بیٹا دے۔ اللہ پاک صاحب کی دل کی خواہش پوری کرے، آمین۔ جو لوگ کاروبار سے پریشان ہیں اللہ پاک ان کے کاروبار میں برکت دے، جو لوگ بچے اور بچوں کے رشتہ سے پریشان ہیں اللہ پاک صاحب بچے کا نصیب بچے کرے، صاحب بچوں کے مقدر اچھے کرے، آمین۔ جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اللہ پاک ماں باپ کا سایہ بچہ کے سر پر سلامت رکھے، اپنی زبان میں رکھے۔ میری پیاری فیملی کے بہت سارے کمنٹس ہیں، بہت سارا پیار ہے، بہت ساری دعائیں ہیں آل فیملی کے لیے، لو یو جو پیارے پیارے کمنٹس کرتے ہیں، فیملی کے لیے دعا کرتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ آپ کے پیار کا اور محبت کا، اور جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو وہ جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل کے پریس پہ رکھیں، تمام میری ویڈیوز آپ کے پاس آتی رہیں۔ خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے اور مسکراتے رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میری آل فیملی کے لیے لو یو جو مجھے بہت سارے پیارے پیارے کمنٹس کرتے ہیں، سب کے لیے دعا کرتے ہیں، تھینک یو سو مچ۔ اور بس جی، میں نے صفائی وغیرہ روم کی ساری سیٹنگ کی ہے، اور سبحان نے ناشتہ وغیرہ کرنا ہے تو اس کے لیے ناشتہ وغیرہ بنانا ہے، پھر میں نے مشین بھی لگانی ہے، اس لیے میں نے ڈریس چینج نہیں کیا۔ میں نے کہا کہ سارا بچوں کو ناشتہ وغیرہ کروا کے، صفائی کر کے، مشین وغیرہ لگا، کپڑے واش کر کے، کامران چلے گئے تھے شاپ پہ ناشتہ وغیرہ کر کے، تو بس میں اپنا یہاں پہ کام شام ختم کرتی ہوں، پراپر جو بھی ایکٹیویٹیز ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ تو جی فرینڈ، یہاں پہ بچوں کو لگی تھی بھوک، بچے کہہ رہے ہیں کہ مما ہمیں بھوک لگی ہوئی ہے اور ہمیں نا پراٹھا بنا کے دیں، اجان اور سبحان یہ صبح کے اٹھے ہوئے ہیں، تو پھر جب میں اٹھی تو پھر میں نے ان کو جو نا پراٹھے بنا کے دیے، اور یہاں پہ یہ کر رہے ہیں ناشتہ۔ ناشتے میں یہ ہے جی، گوبھی کے ساتھ کھا رہا پراٹھا۔ ہاں سبحان، مزیدار گوبھی ہے، سبزی تو ویسے بھی نا اجان مجھے ایک دن پہلے بھی اجان کہہ رہا تھا، مما جو نا آلو گوبھی کی جو نا وہ سبزی بناؤ، تو وہ میں نے بنائی ہے، وہ ان کو بہت پسند آئی ہے۔ تو بس یہ ساتھ میں پرانٹھا انجوائے کر رہے ہیں، میں کہہ رہی ہوں ساتھ میں آپ کو انڈے فرائی کر دوں، اور ریحان کہتا مما میں انڈا فرائی کھا لوں گا، تو اس کے لیے ساتھ میں انڈا فرائی کرتی ہوں یہاں پہ، ساتھ میں ریحان کے لیے یہاں پہ پرانٹھا ریڈی ہو چکا ہے۔ گرم گرم ناشتہ ہے، آ جائے جی، جس نے ناشتہ کرنا ہے تو آپ بھی میرے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے ناشتہ کر سکتے ہیں۔ ہاں ناشتہ وغیرہ کرنے کے بعد یہاں پہ میں نے بنا لی چائے سب کے لیے، تو ریحان میرا موبائل سے ہی کروانے گیا ہوا تھا، پھر میں کچھ شوٹ نہیں کر پائی، اور بچوں نے بھی ناشتہ کر لیا اور کامران نے بھی کر لیا، ساتھ میں اب میں نے بنا دی ہے کامران کے لیے مزیدار سی چائے، چائے انجوائے کر رہے ہیں۔ کامران نے بھی چلے جانا ہے شاپ پہ، اور ریحان بھی آیا ہے، ریحان نے کھانا ہے ناشتہ کرنا ہے، کاکی نے کیا کرنا ہے، موئے موئے کہنا مجھے وہ پرانٹھا بنا دوں، ساتھ میں انڈا فرائی کر دوں، نہیں نہیں صرف گوبھی کے ساتھ۔ اچھا، تو اس کا میں نے پرانٹھا ویسے بنایا تھا، مما جب بنا کے رکھ دو آپ نے، بعد میں پھر گرمی میں لگنا ہے تو پہلے ہی بنا کے رکھ دو۔ تو پھر جہاں پہ جی میں نے بھی ناشتہ کر لیا، یہاں پہ دیکھیں ٹینکو کہاں پہ آگے بیٹھا ہوگا، تو چائے یہاں پہ میری ریڈی ہو چکی ہے، بس چائے شائے پیتے ہیں اور ناشتہ کرتے ہیں۔ آپ چلے گئے تھے اپنی شاپ پہ، اور انہوں نے جا کے نا مجھے بھیجے ہے، کیا بھیجا جی، کل کی جو نیاز بانٹیں گے ہم بچوں کو، اور انہوں نے بھیجے ہیں مجھے چاول وغیرہ بھیج دیے ہیں اور کل کے لیے، اور یہاں پہ جی چنے ہیں، تو جو کہ میں پہلے صاف کروں گی، پھر میں اس کو بھگو دوں گی چنوں کو، کیونکہ میں اس لیے ایک دن پہلے جو ہے نا اس کو بھگو دیں گے نا، تو پھر یہ کہ چنے ہمارے نا اچھے سے ہو جائیں گے ڈن،
तो इसको देख लेंगे साफ सूफ करके ना, तो मैं इसको भिगो दूँगी। और कल हम माशाल्लाह बच्चों में न्याज बांटेंगे, चने का पुलाव बनाएंगे तो बच्चों को बांटेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसके अंदर ना फिर इसको मैं साफ़ करके ना फिर मैं इसके अंदर ना थोड़ा सा मीठा छोटा डाल के ना तो इसको भिगो दूँगी बड़ी सी पतीले के अंदर, ताकि ये फिर बड़े फूल जाएंगे और फिर कल इंशाल्लाह हम बनाएंगे। चना को मैंने धो दिया था और यहाँ पे लगा दिया जी मीठा सोडा। मीठा सोडा लगाने के बाद तो हम मिक्स कर देंगे, फिर इसको छोड़ देंगे और इसको हम कर देंगे कवर। इस तरह से इसको कवर कर दिया और सुबह हम जो है ना ये रात तक भीगे देंगे, तो सुबह फिर हम इसको बॉइल करेंगे। सही है, करके मैं होगी भी ख़त्म। फिर आ गई मशीन की बारी, तो मैंने कहा चलो मैं मशीन लगा लेती हूँ, साथ में धो लेती हूँ कपड़े, तो फिर ज़्यादा हो जाने हैं। गर्मी बड़ी है तो गर्मी के बच्चे डेली से पहनते हैं, बस जल्दी जल्दी से ना इसको वॉश करते हैं कपड़े सर्फ वगैरह डाल के। रेहान का और कामना का जो सूट था ना, ये पड़ा हुआ जी, इन्होंने पहना था एक एक ही दफ़ा पहना है, उन्होंने दोबारा पहना ही नहीं है, वही जो थोड़ी देर के लिए पहना था, तो ऐसे ही पड़े हैं हैंग में, मैंने निकाले हैं। मैं क्या पहले तो मैं इनको वॉश करती हूँ ना, कहते मामा कलफ लगी हुई है तो ना रेहान मामा इसको वॉश कर दे, तो बस इसको पहले मैं डाल दी थी मशीन में, कामना का भी डाल देते दोनों का ही। इन्होंने सिर्फ थोड़ी देर के लिए पहने थे, बाद में इन्होंने पहने नहीं है, कहते इनको कलफ लगी हुई है और ये थोड़े से नरम भी हो जाएंगे। तो बस जी पहले मैंने मशीन में यही डाले हैं इनकी, क्योंकि ये बिल्कुल साफ थे इसलिए। अरे यहाँ पे कपड़े छपड़े सारे धुल चुके हैं, मिल्क भी आ गया था और कामर का अभी तक शॉप से नहीं आए, और माशाल्लाह से मेरे कपड़े भी धुल गए हैं और मिल्क आ गया। फिर मैंने कहा चलो मिल्क का बॉयल दे देते हैं, मिल्क में माशाल्लाह से ना बहुत अच्छा आता है, बहुत ही ज़बरदस्त होता है। जब मैं मिल्क गर्म करती हूँ ना बड़ी खुशबू आती है इसमें से ना। बस इसका बॉयल आ गया, फिर इसका चूल्हा वगैरह बंद करते हैं। फिर काम तो बहुत सारा था, रूम की सफाई की और फिर उसके बाद मशीन लगा के कपड़े वॉश किए, कपड़े सारे धुल चुके हैं और सारे जो कंबल वगैरह बिस्तर सारे धुल गए हैं। एक ना विकी रजाई है ना वो रह गई है, तो मैं सोच रही हूँ कपड़े तो धुल गए हैं तो मुझे विकी रजाई भी ना धो देती हूँ, क्योंकि वो मशीन के अंदर ही मैं धो देती हूँ। इसको जी आ गया है बॉयल और इसको हम कर देते हैं, इसके ऊपर रख देते हैं। और मैं दिखाती हूँ कपड़े, कुछ मैंने जो कुछ यहाँ पे भी बिखेर दिए हैं और जो मेरे वाले थे वो मेरे रूम में अपने, और अब यहाँ से ख़त्म हो चुके हैं सारे धुल गए हैं। और यहाँ पे मैंने नया पानी डाला है, इसके अंदर ना मैं डालूँगी बिखी रजाई है मेरी वो रह गई है एक बस ये वाली, तो इसको मैंने मशीन में डाल देना है और इसको वॉश कर देना। काम जब ख़त्म हो जाता है ना ऐसा लगता है कि सारा काम ख़त्म हो गया और सुकून हो गया। इसके अंदर मैंने बोर्ड भी डाल दिया है, इसके अंदर मैंने ना एक बोर्ड भी डाला और एक डाली। साथ में हम डाल देंगे सर्फ एक्सल। अच्छा जी इसको अच्छे से ना मैंने क्या करना है, पहले ना मैं एक दफ़ा इसके अच्छे से ना सर्फ में से निकालूँगी, ठीक है ना, तो फिर दोबारा फिर सर्फ में डालूँगी। ये जो है ना विकी रजाई है बड़ी हल्की सी होती है, तो इसको मैंने डाल देना है मशीन में। वैसे मैं ना अपने जो भी जितने भी कंबल बिस्तर है ना मशीन में धो लेती हूँ, तो बस ये जो विकी रजाई है ना मैंने इसके अंदर डाल देनी है, तो ये बड़ी अच्छे से धुल जाएगी। इसको मैंने भी इसके अंदर ना पहले एक चक्कर लगाऊँगी ना अच्छे से, इसका जो पानी है निकाल के दोबारा फिर डालूँगी, भर लेती हूँ इसको ना पानी के साथ भर लेती हूँ। इसको मैंने ना ऊपर नीचे की तरफ करना है, फिर जो ना मैं इसको डिप कर दूँगी। अच्छा जी आज तो मैंने कामना को देना है सरप्राइज़, उसको पता ही नहीं है कि मैंने मशीन लगा के ना कपड़े वॉश कर दिए। आज मैं सलून ही ना गई इसलिए मैंने कहा चलो थोड़ा सा काम है तो फिर मैं वो कर लेती हूँ। बस इसको मैंने ना भिगो देना इस तरह से ना ये अच्छे से घूमे फिरेगी ना मशीन, जब ना पानी तक भर जाएगा ना तो फिर मुझे सुकून हो जाएगा। बस अब मैं फ्री हो जाऊँगी, फिर मैं नहा धोऊँगी शावर वगैरह लूँगी फ्रेश हो जाऊँगी। अच्छा मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए घूमना शुरू हो गया, ये देखिए इसके अंदर डाली है मैंने विकी रजाई और ये देखे ना कैसे घूम रही है, दूसरा चक्कर लगेगा इसका। मैंने जो कंबल हो गए विकी रजाई होगी मैंने मशीन में धोई है, और बस अब ये जो कपड़े हैं ना ये मैं छत पे डाल के आती हूँ, बाकी तो कुछ यहाँ पे फैलाए थे तो
तो वो हो चुकी है बिल्कुल ड्राई, अब मैं हो गई हूँ फ्री। बस इसको निकाल के ना ज़रा दो चार दफ़ा फिर एक दफ़ा फिर सर्फ डालूँगी तो फिर ये काम सारा करूँगी। अभी पता नहीं बच्चों ने तो वो ऐसे खाया हुआ था परांठे वगैरह, ये भी नाश्ता लिया था, वो कह रहे कि भी कुछ नहीं खाना अभी दिल नहीं है, तो चलो जब उनका कुछ दिल करेगा तो मम्मा कुछ ना कुछ उनको बना देगी। फिलहाल ये काम करके ना तो फिर मैं ना फ्रेश होती हूँ, फिर मैं मिलती हूँ उनसे। ये धोते धोते ना ये बिल्कुल ड्राई हो चुके हैं हवा में, मैंने ना साथ साथ खिला दिए थे ना तो साथ साथ भी अब रह गए हैं माशाल्लाह। घर के कपड़े धोने ने अज सारे, तुम धोने सारे कपड़े मैं क्या चलो मैं घर हूँ तो अब गए हैं तो मैं धो देती, ये देखिए लाडिया करना शुरू हो गया। सही है तो एक विकी रसाई रह गई हुई थी धोने वाली, हाँ वो भी लास्ट रह गई थी बस। और ये जो कपड़े ड्राई भी हो चुके हैं वो बस ये गीले हैं, ये जो है ना ट्रोजर शर्ट थी ना मैं कहा ये छत पे फैलाएंगे। और यहाँ पे जी कामरा साहब भी आ चुके हैं और मेरा काम हो चुका है तमाम ख़त्म और कामरा को मिल गया जी सरप्राइज़। हैप्पी हुए कि नहीं हुए? सफाई भी सारी कर दी है, रूम की भी सफाई कर दी थी। तो जी फ्रेंड्स यहाँ पे मैं हो चुकी हूँ रेडी सारे काम शाम ख़त्म करके, और मैंने जी आज कामरा से कोई काम नहीं करवाया, आज देख लें सिर्फ मेरी जान ना, मैंने आपसे बर्तन दिलवाए ना सफाई करवाई ना कपड़े दिलवाए, और देखें आज मैंने आप अकेली ने सारे काम किए हैं। और अभी आपसे हो गई मैं फ्री, और यहाँ पे जी पिंकी और जो है ना यहाँ पे टिंकू भी आ गया मेरे पीछे पीछे आ गया, उनको लगी भूख तो इनके भी बिस्किट ख़त्म हो गए थे तो इनकी बिस्किट भी आ चुके हैं, और इनके जो बिस्किट हैं वो मेरे ख्याल से डिब्बा खाली है तो वो डिब्बे में डालते हैं। ये है जी मेरी लाडो की बिस्किट, यहाँ पे इनको अपनी चीज़ का बड़ा पता है कि इनको लग जाती है भूख, इनको खुशबू आ जाती है कि जो इन्होंने खाने होते हैं। और वो देखो जी मुन्ना भाई भी आ गया, मुन्ने आ जा अंदर, क्या हाल है कैसे? अच्छा रस्ता बंद है यहाँ पे, यहाँ आपने भेजा है? पिंकी ने बड़ी भूख लगी है, पिंकी तेरा काका किधर है छोटा? तो यहाँ पे देखिए जी जिस तरह की इसकी पिक बनी है ना, मैं बिस्किट दिखाना था ना, ये देखिए इसके बिस्किट के ऊपर ना पिक भी बनी हुई है, मेरी लाडो की जैसी है, लाडो तेरी जैसी है, प्यारी सी पिक है। चल डालो इन्होंने सुकून नहीं है जिन्हें इन्होंने खाधे ना, ना सुकून नहीं होना। मैं खाने ही बिस्कुट, मेरी लाडो है, मेरी पिंकी है, मेरी टिंकू है, इसका बेबी छोटा ना वो ना इसने आज ना अपने बच्चे को चेंज दूसरी जगह पर रख लिया हुआ है। असल जो अगर तू इंसान ना दी तो गेल ले बिल्ली दी शेर ये अल्लाह के काम है, हम कुछ नहीं कर सकते इसमें, अल्लाह के ये काम है, अल्लाह ने मुझे अल्लाह ने जो बना था वो मुझे बना दिया ठीक है। बंदे के हाथ में अगर कुछ होता ना रिश्तेदार होंगे बंदे बंदा भी होना तस्वीर दिता कि यार बड़ी लूमड़ी है तू लूमड़ा ये बड़ा लूमड़ा तुम है अपनी गल करो। और बुआ किधर है, कालू किधर है? जो कालू है ना वो बड़ा बच्चे छोटे छोटे हैं ना उनसे डर रहा है मेरा काला जो है ना वो कभी इधर कभी उधर घूम फिर रहा है। अभी तो बड़े छोटे हैं, अभी तो दूध पीती हैं वो, अभी तो वो फीड करती हैं अपनी मम्मा का, अभी तो बहुत छोटे हैं तो वो जो बड़े होने हैं तो वो खुद बहुत जिन्होंने जिन्होंने लेने हैं उन्होंने आके तो ले जाने हैं, डिमांड उन्होंने कर दी है। दो तो वैसे एक्सपायर हो गए हैं तो बाकी जो तीन है वो मतलब कि सब जो कि बढ़ ही गए हैं। कामरा साहब को ऐवी मेरी बिल्ली पता नहीं क्यों इतनी नफरत है। नफरत नहीं है, हाँ जी बिल्लियां ना प्यार करना, मैं ही उन्होंने ख्याल रखना है, फिर मैं कहना कि हाँ चलो अब जो मेरी है वो तो नहीं ना मैंने देनी, वो तो मेरे मैंने मैं आपको पता ही है मेरे ना प्यार कर दिया, मैं कहनी है भाई मैं तुम्हारे बगैर रहला मैं उन्होंने बगैर नहीं रह सकती है। ज़ाहरा जिस बंदे ने जानवर रखना उन्होंने ओदी परवाह होंदी है क्योंकि घर का फर्ज बन जाता है तो फिर उन्होंने हर तरह की देखभाल, मगर मैं कहना बस खबरदार मेरी लाडो तो पिंकी के बारे कुछ कोई गल नहीं करनी क्योंकि मैं तो उनके बगैर रह ही नहीं सकती, मुझे बहुत बहुत कैट से मुझे बहुत प्यार है, बहुत लाड है, माशाल्लाह खा रही हैं। चले जाना कुछ बाहर से मुझे चक्कर दिलवाते हैं।
ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਲੈ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਮੁੰਡਾ ਉਹਨਾਂ ਲੈ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹਿਣ ਚਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂਜੀ ਸਮਾਨ ਕਹਾਂ ਗਏ ਹੋਏ ਥੇ ਆਪ ਮੈਂ ਗਿਆ ਹਾਂ ਜੀ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੇ ਤੇ ਬੱਚੇ ਤੂੰ ਪਾਪਾ ਕੇ ਲਾਡੀ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੀ ਇਤਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਗਿਆ ਵਾ ਤਾਂ ਘੁੰਮਣੇ ਫਿਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਅਭੀ ਨਹੀਂ ਥੇ ਨਾ ਅਭੀ ਸ਼ੋਪ ਪੇ ਚਲੇ ਗਏ ਥੇ ਨੀਚੇ ਪਾਪਾ ਕੇ ਸਾਥ ਤੇਰਾ ਮੂੰਹ ਲਗਾਣਾ ਦਿਖਾ ਪਾਪਾ ਜੈਸਾ ਤੇਰਾ ਫੇਸ ਹੈ ਆਪ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਸਮਾਨ ਆਪ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੇ ਹੋ ਆਪ ਵਾਈਟ ਹੋ ਵਾਈਟ ਹੋ ਆਪ ਕਿਆ ਖਾ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਸ਼ਰਮਾ ਖਾ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਇੰਜੋਏ ਫੁੱਲ ਕੀਆ ਉਧਰ ਆਪਣੇ ਹਾਂ ਵਹਾਂ ਪੇ ਨਾ ਜੋ ਨਾ ਕਿਆ ਕਹਿਤੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਭਾਬੀ ਬੱਚੇ ਉਧਰ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਤੋ ਬਸ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਔਰ ਯਹਾਂ ਪੇ ਨਾ ਅਭੀ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾਤੀ ਹੂੰ ਸੋ ਯਹਾਂ ਕੇ ਲਈ ਕੁਛ ਵਾਈਟ ਸੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਗੀ ਮੈਂ ਔਰ ਕਾਮਰਨ ਭਾਈ ਜਾਏਂਗੇ ਚੱਕਰ ਲਗਾ ਕੇ ਆਏਂਗੇ ਕੁਛ ਬੈਕਰੀ ਕਾ ਸਮਾਨ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਰਸ ਵਗੈਰਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ ਹੋਏ ਆ ਔਰ ਬ੍ਰੈਡ ਵਗੈਰਾ ਚਲੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਜਬ ਬਾਈਕ ਆਤੀ ਹੈ ਮੁੰਨਾ ਭਾਈ ਬਾਈਕ ਮੇਂ ਹਾਲ ਸਭ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਹਾਂ ਬਾਈ ਨਹੀਂ ਚਲੇ ਉਹ ਜਬ ਆਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹਮ ਬਾਈ ਚਲਦੇ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਜੀ ਯਹਾਂ ਸੇ ਹਮ ਲੈ ਰਹੇ ਹੈ ਫਰੂਟ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਲੀਏ ਔਰ ਨੌ ਮੁਹਰਮ ਕੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਬਾਹਰ ਹੈ ਹਾਂ ਸਹੀ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਯਹਾਂ ਸੇ ਮੈਂ ਵੀ ਚੰਗੇ ਲੈ ਪਿਆ ਚਲੇ ਨਾ ਉਹ ਦੇਖੋ ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੀ ਬੱਚੋਂ ਕੇ ਲੀਏ ਲੋਗ ਇਹ ਸ਼ੋਰ ਮੇਂ ਥੋੜਾ ਟਾਈਮ ਥੋੜਾ ਸਾਰਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਟਾਈਮ ਤੋ ਤਬ ਤੱਕ ਨਾ ਹਮ ਚਿਕਨ ਲਗਾ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਰੈਡੀ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਹਮ ਦੁਬਾਰਾ ਆ ਜਾਂਦੇ ਸਾ ਚੱਕਰ ਲਗਾ ਕੇ ਆਤੇ ਹੈਗੇ ਜੀ ਹਮ ਆਏ ਦੇ ਵੈਸੇ ਬਾਹਰ ਘੁੰਮਣ ਕੇ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਮੇ ਲੈ ਆਏ ਹੈ ਸਾਡੇ ਸ਼ਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਸੈਟਅਪ ਹੋਇਆ ਹੈ ਫਰੰਟ ਤੇ ਰੋਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਾਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਮੈਨੇ ਤਾਂ ਕਹਾ ਤਾ ਬੱਚੋ ਕੇ ਲੀਏ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਸ਼ਵਾਨੇ ਵਗੈਰਾ ਤੋ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਇਧਰ ਸੇ ਭਾਈ ਸੇ ਖਾਣਾ ਖਾਤੇ ਹੈ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਜੀ ਹੈਲਪ ਮੂਨ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਲਿਆ ਟੇਸਟ ਕਰਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਸ਼ਿਜ਼ ਪਾਸ ਕਰੇਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪ ਤਾਂ ਖੁਦ ਵੀ ਬੜੀ ਬੜੀ ਡਿਸ਼ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਘਰ ਕੁਝ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਖਾਏਂਗੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਹਮਨੇ ਨਾ ਯਹਾਂ ਸੇ ਨਾ ਆਰਡਰ ਕੀਆ ਖਾਣਾ ਔਰ ਮੈਨੇ ਦਾਲ ਹੀ ਆਰਡਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹ ਖਾਉਂਗੀ ਚਿਕਨ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਕਰ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਚਿਕਨ ਵੀ ਜੀ ਉਹ ਮੈਂ ਆਪ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬਣਾ ਲੈਤੀ ਹੂੰ ਚਲੇ ਇੱਧਰ ਦਾਲ ਜੋ ਨਾ ਉਹ ਟੇਸਟ ਕਰਤੇ ਹੈ ਚਲੋ ਜੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਜ਼ਿੰਗਰ ਆ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਹਮਨੇ ਤਾਂ ਆਰਡਰ ਦੀਆ ਥਾ ਦਾਲ ਕਾ ਤੋ ਫਿਰ ਇਨਕੇ ਬਸ ਤੋ ਚਪਾਤੀ ਥੀ ਨਾ ਵੋ ਜੋ ਵੋ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਥੀ ਮੈਨੇ ਕਿਹਾ ਚਲੇ ਹਮ ਜ਼ਿੰਗਰ ਖਾ ਲੈਤੇ ਹੈ ਵੋ ਕਾਫੀ ਲੇਟ ਵੀ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਅਸੀਂ ਹਾਂਜੀ ਅਬ ਹਮ ਯਹਾਂ ਪੇ ਨਾ ਇਹ ਜੋ ਇਨਕਾ ਜ਼ਿੰਗਰ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਟੇਸਟ ਕਰਤੇ ਹੈ ਚਲੋ ਜੀ ਕੰਮ ਦਾ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਕੈਚਪ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਨਹੀਂ ਮੈਨੇ ਨਹੀਂ ਖਾਣੀ ਮੈਨੇ ਨਹੀਂ ਖਾਣੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਹਾਂ ਗਾਈ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਜੋ ਸਪਾਈਸੀ ਹੈ ਪਰ ਅਬਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਖਾਤੀ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਖਾਊਂ ਤਾਂ ਸਪਾਈਸੀ ਵਾਲੀ ਖਾਤੀ ਹੈ ਚਲੋ ਜੀ ਮੇਰੇ ਪੇਟ ਨੂੰ ਵੀ ਰੱਖ ਦੇ ਕਿਆ ਔਰ ਯਹਾਂ ਪੇ ਉਠਾਏ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੇ ਚਲੇ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਤੇ ਹੈ ਔਰ ਇਸਕੋ ਉਠਾਤੇ ਹੈ ਔਰ ਇਸਕੋ ਖਾਤੇ ਹੈ ਚਲੇ ਜੀ ਆਪ ਵੀ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਫਿਰ ਆਪਦੇ ਮਿਲ ਲੈਂਦੇ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਇਨਕਾ ਜ਼ਮੀਨ ਚੂਸ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਅੱਜ ਜੀ ਪੀਏ ਪਹਿਲੇ ਕਰੇ ਸਟਾਰਟ ਮੈਡਮ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਪੀ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੀ ਲੈਂਦੇ ਆ ਸਮੀ ਸਹਿ ਰਹੇ ਸਭ ਨੇ ਇਹ ਜੀ ਇਨਕਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੈ ਔਰ ਵੈਸੇ ਵੀ ਲੱਗ ਵੀ ਰਿਹਾ
ਠੀਕ ਹੈ ਜਾ ਕਰ ਲਓ ਨਾ ਪਹਿਲੇ अच्छा जी यहाँ से मुझे गए छोड़ने वगैरह बच्चों के इधर से चलते हैं और इस टाइम भी काफ़ी ज़्यादा लग गया बाहर ना रबिया शमैला का मैं कमेंट पा रही थी माशाल्लाह वो कह रही है कि माशाल्लाह से अल्लाह पाक आपको लंबी ज़िंदगी और सेहत और तंदरुस्ती दे आमीन। और मुनीब का कमेंट आया था मुनीब थैंक यू जी बहुत शुक्रिया उन्होंने बोला भाई जी माशाल्लाह मुनीब शहजाद में थैंक यू जी बहुत शुक्रिया जी आपकी मोहब्बत है आपका प्यार है जो कि हम आप हमारे लिए दुआएँ करते हैं और खुश होते हैं। यहाँ पर कमेंट आया जी हिना खुरम का अस्सलामुअलैकुम आपकी आप मुझे बहुत पसंद है थैंक यू जी हिना खुरम आपकी मोहब्बत है आप खुद अच्छी है ना इसलिए मैं भी आपको अच्छी लगती हूँ थैंक यू सो मच आपकी मोहब्बत का और प्यार का। हादिया हादिया का कमेंट आया कि अल्लाह पाक मेरी प्यारी आपकी को बुरी नज़र से बचाए आमीन। मेरी प्यारी सिस्टर मेरी जान थैंक यू लव यू आपके लिए बहुत सारा। और समीर राजपूत की आइडिया और मेरी प्यारी सिस्टर ने मुझे अपना नाम बताया भी था और अभी अपना नाम अगर आपका नाम है ना फिर ऐसे अपनी आई डी भी लिख लें फिर मेरे माइंड में रहेगा मैं भूलूँगी नहीं ठीक है ना। तो लव यू आपके लिए बहुत सारा मेरी प्यारी सिस्टर मुझे हर रेसिपी पे प्यारे प्यारे कमेंट्स करती है और मेरे लिए बहुत सही दुआएं करती है थैंक यू लव यू आपके लिए बहुत सारा लव यू हो गया आपके लिए बहुत सारा। अबरार मुगल ने हार्ट भेजो मैं जी थैंक यू बहुत शुक्रिया। और सैमा इकबाल मेरी प्यारी सिस्टर देखो मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ मुझे बताएं आप बहुत मेरी प्यारी अच्छी बहन है और जो मुझे प्यारे प्यारे कमेंट्स करते रहे हैं मेरी वीडियोज़ देखते हैं उनके लिए बहुत सारा प्यार जो नहीं करते वो भी किया करें फिर उनके लिए भी बहुत सारा प्यार होगा। तो वैसे तो मैं सबको बहुत सारा प्यार करती हूँ और करती रहूँगी क्योंकि आप मेरी फैमिली हैं। तो बस यहाँ पे जी मैं पढ़ी थी सबके कमेंट्स वगैरह मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए हुए थे मैंने कहा सबके नाम ले लेती हूँ क्योंकि मेरे लिए इतना खुश होते हैं इतनी दुआएँ करते हैं। और कमर साहब भी बाहर बैठे हुए हैं बाहर का मौसम अच्छा है तो मैं भी अंदर आ गई थी अपने लोग की एक्टिविटी मैंने कहा चलो खत्म करती हूँ इंशाल्लाह सुबह मिलेंगे नहीं अच्छी नहीं गुड मॉर्निंग के साथ नहीं अच्छे वो लोगों के साथ। अगर आज की आपको एक्टिविटी अच्छी लगे तो कर दें मेरे चैनल पर सब्सक्राइब लाइक शेयर और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि तमाम मेरी वीडियो जी यहाँ पर अपनी एक्टिविटी भी ख़त्म कर दें इंशाल्लाह आपको सुबह मिलेंगे नहीं अच्छी नहीं गुड मॉर्निंग के साथ नहीं अच्छे वो लोगों के साथ। तो अगर आज की आपको एक्टिविटी अच्छी लगे तो बस चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक करना शेयर करना और बेल आइकन प्रेस करना ताकि तमाम वीडियोज़ आपके पास आती रहे। ओके अल्लाह हाफिज़ अपना और अपने बच्चों का ख्याल रखिएगा सुबह मिलेंगे नहीं गुड मॉर्निंग के साथ। ओके अल्लाह हाफिज़ बाय। तो जी फ्रेंड्स यहाँ पे मैं पढ़ी थी कमेंट्स आ गई थी मैं घर और अयान और सुबह आने खाने के लिए लेके आई थी शुरमे वगैरह वो बाद में खाते हैं वो कह रहे कि मम्मा अभी मैंने नहीं खाना मुझे भूख नहीं है तो रेहान ने खा लिया सुबह ने भी खा लिया अयान सोया हुआ है यहाँ उठेगा कब खा लेगा। और यहाँ पे मैं कमेंट्स पढ़ रही थी अपनी प्यारी सिस्टर सादिया के वो कह रही है कि आप बहुत प्यारी हैं और आपको डाइट की ज़रूरत नहीं है थैंक यू जी बहुत शुक्रिया। और वैसे भी कामरान मुझे डाइट करने भी नहीं देते ना अगर मैं करना चाहूँ तो फिर भी वो करने नहीं देंगे। और कह रही थी जो परांठे बनाए हैं आपने आलू गोभी के साथ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार है मैंने उसकी रेसिपी भी शेयर की है आपके साथ आसिफा कुकिंग रेसिपीज़ में आपने देखने हैं। और भी सभी ने बहुत सारा प्यार किया भाई शाह नवाज़ भाई ने भी कमेंट किया हुआ है कि माशाल्लाह जी आसफा खाने बनाती है और कामरान की मोजे हैं माशाल्लाह से ना तो बहुत अच्छा लगता है आपके प्यारे कमेंट्स का आपकी मोहब्बत चाहत प्यार हमारे लिए फैमिली के लिए माशाल्लाह। और आपने भी साथी ने कमेंट्स किया हुआ था कि माशाल्लाह आपके जो खाने हैं दस्तरखान पर सभी इकट्ठे बैठ के खाते हैं माशाल्लाह तो हमारी फैमिली में ऐसे ही होता है हम जो ना सारे इकट्ठे बैठ के ही खाना खाते हैं मतलब कि ना रेहान यहाँ सुबह मैं और कामरान हम सब इकट्ठे बैठ के खाना खाते हैं माशाल्लाह बहुत मज़ा आता है इकट्ठे बैठ के खाना भी थोड़ा ज़्यादा खाया जाता है और मज़ा भी आता है माशाल्लाह। और बुशरा ने बोला कि मेरी प्यारी सिस्टर माशाल्लाह जी बहुत प्यारी लग रही है थैंक यू जी मेरी मेरी प्यारी सिस्टर जो बहनें होती हैं ना बहनों को प्यारी ही लगती हैं और बहुत अच्छा लगता है। बस मुझे आप इसी तरह प्यारी तरह कमेंट्स करते रहिएगा मैं अपनी फैमिली को नहीं बोलती हूँ जो मेहनत करती है कि मैं आपकी हर रेसिपी शेयर करती हूँ थैंक यू। तानिया सुमान मेरी प्यारी सिस्टर लव यू आपके लिए बहुत सारा मेरी प्यारी सिस्टर मेरे लिए बहुत सारी दुआएं करती है और माशाल्लाह रेसिपी भी लाइक करती है बहुत खुश होती है और बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स करती है थैंक यू बहुत शुक्रिया। और कहती है कि आपकी चाय की तो क्या ही बात है माशाल्लाह ना। और
نادیہ بابر کے بھی بڑے کمنٹس ہیں, ایک ایک بات پہ ماشاء اللہ سے کمنٹس کرتی ہے, ہر ایک بات پہ کمنٹ کرتی ہے اور بہت اچھا لگتا ہے, کہتی مس یو آپی, لو یو آپی, اور آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں. تارا کا بھی کمنٹ آتا ہے, تارا بھی کہتی ہے کہ ماشاء اللہ آپ بھی ماشاء اللہ سے وہ کیوٹ کپل, آپ دونوں بہت کیوٹ ہیں ماشاء اللہ سے, آپ کے ولاگ بہت اچھے ہوتے ہیں, تھینک یو, لو یو, بہت سارا پیار آپ میری ساری فیملی کے لیے جو مجھے اتنے اتنے پیارے کمنٹس کرتے ہیں, میرے لیے دعا کرتے ہیں, اور میری پیاری سسٹر ہے خالد عثمان جو ہے خالد کی آئیڈیا ان کی, اور ماشاء اللہ سے بہت سارے کمنٹس کرتی ہیں میرے لیے اور بہت ساری دعائیں کرتی ہے, کہتی کہ ماشاء اللہ ریحان بہت ریحان کو بہت جلدی ہے شادی کی نا, تو ماشاء اللہ سے اس کو جلدی نہیں ہے, ویسے وہ فن فنی باتیں کرتا ہے کہ ماما خوش ہو, ماما کا دل لگا رہے نا. یہاں پہ اپنی ایکٹیویٹی بھی ختم کرتے ہیں, انشاءاللہ آپ کو صبح ملے گی نہیں اچھی, نہیں گڈ مارننگ کے ساتھ, نہیں اچھے بولوں کے ساتھ. تو اگر آج کی آپ کو ایکٹیویٹی اچھی لگے تو بس چینل کا سبسکرائب کرنا, لائک کرنا, شیئر کرنا اور بیل آئیکن پریس کرنا تاکہ تمام ویڈیوز آپ کے پاس آتی رہیں. اوکے, اللہ حافظ, اپنا اور اپنے بچوں کا خیال رکھیے گا, صبح ملے گی نہیں گڈ مارننگ کے ساتھ, اوکے, اللہ حافظ, بائے.